स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे YouTube चैनल लेट्स गो विद प्री में। तो जैसे कि आप सबको पता है कि मैं अपने चैनल में सबसे सस्ते में चीपेस्ट वे में आप इंडिया के किसी भी जगह पे कैसे ट्रैवल कर सकते हो ये बताते रहती हूँ। तो आज उसी को एक्सप्लोर करने के लिए उसी वे में मैं आई हूँ एक्सप्लोर करने हैदराबाद। जी हाँ, नवाबों का शहर हैदराबाद। और मैं अभी हूँ गोलकोंडा फोर्ट में। तो गोलकोंडा फोर्ट आने के लिए मैंने पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करोगे तो आप बहुत सस्ते में यहाँ पहुँच जाओगे। मैंने सिकंदराबाद सेंट्रल से पहले बस लिया एंड बस से मैं आई मेधीपट्टनम समथिंग ऐसा ही नाम है, मेधीपट्टनम से ऑटो से मैं यहाँ पे आई हूँ। मेधीपट्टनम आने के लिए कुछ 30 रुपीज़ के आसपास लगा है एंड यहाँ आने के लिए एक्स्ट्रा 30 रुपीज़, तो 60 रुपीज़ में मैं पहुँच गई गोलकोंडा फोर्ट। अब फोर्ट आपको मेरे पीछे दिख रहा है, चलिए एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं। हे दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल लेट्स गो विद प्री में। तो मैं निकल पड़ी हूँ इंडिया की एक और बेहद खूबसूरत शहर को एक्सप्लोर करने और मैं पहुँच गई हूँ नवाबों के शहर हैदराबाद। हैदराबाद कैसे आना है मुझे नहीं लगता ये बात किसी को भी बताने की ज़रूरत है, बिकॉज दिस प्लेस इज़ वेरी वेल कनेक्टेड विद द रेस्ट ऑफ इंडिया वाया बस, ट्रेन एंड एरोप्लेन्स। हैदराबाद पहुंचते ही मैं सबसे पहले आ गई गोलकोंडा फोर्ट। फोर्ट में एंट्री करते ही थोड़ा आगे आपको दिखेगा ये टिकट काउंटर। यहाँ से आपको फोर्ट घूमने के लिए टिकट लेना है जिसकी कॉस्ट है 25 रुपीज़ पर पर्सन। और अगर आप अपने साथ कैमरा एंड ऑल कैरी कर रहे हैं तो उसके चार्जेस अलग से इंक्लूड होंगे। वेलकम टू गोलकोंडा फोर्ट। 400 फीट ऊंची पहाड़ में बनी ये फोर्ट हैदराबाद की आन बान और शान है। ऑलमोस्ट 10 किलोमीटर इलाके में फैला इस विशालाकार फोर्ट में टोटल 8 दरवाजे हैं, जिनमें से ये है इसका मुख्य दरवाज़ा, मेन एंट्रेंस। इसे कहते हैं फतेह दरवाज़ा क्योंकि इसी दरवाजे से मुगल सम्राट औरंगजेब ने अपनी सेना के साथ एंट्री लिया था आफ्टर विनिंग अगेंस्ट मोहम्मद कुली कुतुब शाह। दरवाजे से एंट्री लेते ही आपको दिखेगी इस किले की सबसे अनोखी जगह, तालिया मंडप। कहते हैं अगर आप यहाँ खड़े होकर ताली बजाते हो तो ये साउंड किले के सबसे ऊंचे स्पॉट तक सुनाई देते हैं। इसे पुराने ज़माने में एज अ मॉडर्न अलार्म सिस्टम की तरह यूज़ किया जाता था। ये है यहाँ का परेड मैदान। यहाँ सेना लोगों की परेड निकाली जाती थी। ऑल्सो इसको बिजनेस पर्पस में भी यूज़ करते थे। जैसे कि आप सबको पता है गोलकोंडा माइंस अपने डायमंड्स के लिए दुनिया भर में फेमस है। तो यहाँ एक छोटा सा बाज़ार टाइप लगता था जहाँ दुनिया भर से बिजनेसमैन, ट्रेडर्स आते थे और गोलकोंडा से यहाँ के हीरे और कॉटन खरीद के लेके जाते थे। पहली बार कोई फोर्ट पे आई हूँ, एक्चुअली नहीं, इससे पहले एक बार गई थी टीपू सुल्तान के फोर्ट में, वो भेलोर में है, बट इतना बड़ा आज पहली बार देख रही हूँ। ये किला एक 3 स्टोरी बिल्डिंग की तरह 3 हिस्से में डिवाइडेड है, जहाँ सबसे नीचे के हिस्से में है घोड़ों का अस्तबल, मिलिट्री इक्विपमेंट्स रखने के बड़े बड़े हॉल, सिपाहियों के रहने की जगह। ऐसा कहते हैं कि इस फोर्ट में एक गुप्त सुरंग यानी हिडन टनल भी है। ये टनल बालाहिसार पैविलियन से शुरू होती है और बीच के इन पहाड़ियों को काटते हुए सबसे नीचे में किसी एक रूम तक पहुंचती है। बट ये टनल कहाँ से शुरू होके नीचे के कौन से रूम तक पहुंचती है ये आज तक किसी को नहीं दिखा। बाप रे, ये बहुत अप है।
अगर आप लोग प्लान कर रहे हो गर्मी के टाइम पे आने का तो प्लीज़ ड्रॉप इट। गर्मी के टाइम पे हैदराबाद नहीं, स्पेशली नॉट गोलकोंडा फोर्ट। आप लोग ठंडा के टाइम पे आओ या बारिश ख़त्म होने के बाद। ये बहुत ऊंचा है, व्यू यहाँ का बहुत बढ़िया है, लेकिन आपको बहुत ऊपर उठना पड़ेगा, सीढ़ी बहुत हाई है। वो रहा पूरा हैदराबाद, ऑसम व्यू। तो यहाँ ना बहुत ऊंचा है ये। हाँ, तो आप अगर किसी सीनियर सिटीज़न को यहाँ अपने साथ ला रहे हो तो थोड़ा केयरफुल, क्योंकि उन्हें बहुत ऊपर चढ़ना पड़ेगा। तो आप थोड़ा ध्यान से और कोशिश करना उन्हें नीचे ही रखें और वो नीचे से पूरा व्यू का मज़ा ले। और अगर आपके पैरों में जान है तो आप पूरा ऊपर तक चढ़े, क्योंकि ऊपर का व्यू बहुत खूबसूरत है। अब बात करते हैं इसकी हिस्ट्री की कि इतना विशाल आकार किला आखिर बनाया किसने। तो 12th सेंचुरी में जब यहाँ काकतीय रूलर्स राज करते थे तो यहाँ के लोकल शेफर्ड्स को यहाँ एक मूर्ति मिली, जिसकी खबर उन्होंने राजा जी को दी। तो राजा जी ने इस जगह को एक मिट्टी के किले से घेर दिया और इस जगह का नाम रखा गोलाकोंडा, which means गोलाकार पहाड़। फिर आई बहामनी डायनेस्टी एंड देन कुतुबशाही डायनेस्टी। ड्यूरिंग 16th सेंचुरी कुतुबशाही डायनेस्टी के राजा थे मोहम्मद कुली कुतुब शाह, जिन्होंने इस किले की फोर्टिफिकेशन करी। ये जो मॉडर्न बुलंद आर्किटेक्चरल फॉर्म आप देख रहे हो, ये उन्हीं की देन है। फिर आए हमारे मुग़ल सम्राट औरंगज़ेब, जिन्होंने इन द ईयर 1687 आफ्टर अ लॉन्ग 9 months सीज इस किले पे अपनी फतेह हासिल करी। इसके ऊपर में माने सबसे टॉप में है राजा जी का दरबार हॉल। इसके साथ यहाँ रानियों के रहने का महल, एक मस्जिद और एक मंदिर भी है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, यहाँ सबसे ऊपर में माँ जगदम्बा जी का एक मंदिर भी है। संदीप, तो ये आपको मेरे पीछे जो दिख रहा है ये है यहाँ का मस्जिद। ऑल्दो आप यहाँ पे जा नहीं सकते क्योंकि वो लॉक है। ये मंदिर, तो यहाँ एक मंदिर भी है, आप यहाँ आराम से पूजा दे सकते हैं। मंदिर से सीधा आके यहाँ है आपका दरबार हॉल, यहाँ राजा जी अपना दरबार लगाते थे। तो फाइनली मैं पहुंचने वाली हूँ इस फोर्ट के सबसे ऊंचे पॉइंट पे, जहाँ पहुंचने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, क्योंकि यहाँ से हैदराबाद का जो नज़ारा दिखता है ना, ओहो हो, क्या ही बताएं, एकदम नेक्स्ट लेवल। तो फाइनली मैं पहुँच गई किले के सबसे ऊपर में, जो कि है दरबार हॉल। और जैसे कि आपको दिख ही रहा है ऊपर से क्या ही व्यू है, मतलब पूरा हैदराबाद आपको दिख रहा है, पूरा का पूरा हैदराबाद। और राजा जी का यहाँ पे किला बनाने का मेन रीज़न यही था कि यहाँ से उनको पूरा हैदराबाद दिखे। तो आप भी मेरे साथ ये खूबसूरत व्यू एंजॉय करें, और हाँ, हो सके तो लाइफ में एक बार इस हिस्टोरिकल प्लेस को देखने के लिए ज़रूर आए। वीडियो समाप्त करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और हाँ, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, या कुछ भी आपको सजेस्ट करना है, सब कुछ आप कमेंट करके बताएं। और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी अगली वीडियो, जो कि बहुत जल्द आने वाली है, उसकी नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच जाए और आप भी मेरे साथ ऐसे ही भारत भ्रमण कर सके। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।